मैं तो रात में एकदम नींद में सो रहा था। फिर मैं क्या देखा कि कुछ आवाज आ रही है, चरर चरर चरर। मैं सोचा कोई मेरा पंजाबी तड़का खा रहा है। फिर मैं क्या देखा कि मम्मी मूंग दाल का नमकीन खा रही है। मैं मांगा तो मुझे दे दी। फिर थोड़ा सा खिलाई, बोले लो थोड़ा सा खाना, तुम सो रहे थे ना, अब तुम अभी रात में तुम्हारे कीड़े पड़ जाएंगे, सोते टाइम खाओगे। पर अब मुझे नींद ही नहीं आ रही थी, मेरा तो सारा ध्यान उसी में लगा हुआ था कि अभी मेरा ये मूंग दाल का नमकीन मम्मी खाई है, अभी मेरा पंजाबी तड़का ना दीदी खा ले। फिर मैं सो नहीं रहा था तो फिर मम्मी मुझे लोरी गा के सुनाई, फिर तब मैं सोया जाके।